तो मैंने आज देखे मीशो से ये मंगवाया। मैंने मार्केट में बहुत ढूंढा लेकिन मुझे मिला नहीं। 400-500 रुपये का मिल रहा था। हेयर ड्रायर मैंने ये मंगवाया बालों के लिए, ये देखिए मीशो से। तो बहुत बेहतरीन मुझे रेट लगे इसके, 242 रुपये का, मात्र 242 रुपये का। बहुत अच्छी चीज़ है ये, और मैंने ये मीशो से मंगवाया। तो आप भी घर बैठे ऑर्डर करें और मीशो से आप सामान मंगवाएं। कोई भी आइटम आपको चाहिए तो मीशो से मंगवाएं, मात्र 242 रुपये का मीशो पे है ये। तो गाइज़, आपको कोई सा भी प्रोडक्ट खरीदना हो, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके हमारी पोस्ट में जाइए और वहाँ पे जाके आपको हमारे प्रोडक्ट्स की लिंक मिलेगी और हमारी मीशो, फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन की लिंक मिलेगी, आईडी मिलेगी। वहाँ से जाके हमारे प्रोडक्ट खरीदिए और हमें बताइए आपको हमारे प्रोडक्ट कैसा लगा।